दो मॉडल मीटर भी चालू सीएट न्यू हॉलैंड नहीं है जी सीएट है ये इससे बोल आई थी यार नाल दे ने हमें को है रोटावेटर की वजह तो ये मट्टी लगी हुई है बाकी लीकिंग शेकिंग तो कोई नहीं हैगी माशाल्लाह एक ट्रैक्टर माड़ी गार्ड चेक करो इस साइड पे भी सीट ठीक हो गया जी मेहरबानी वालो एक बारी अस्सलामुअलैकुम जी सीएट 480 सीएट कंपनी का न्यू हॉलैंड नहीं है गाड़ी का नंबर लग गया है जी ट्रैक्टर में माशाल्लाह ज़बरदस्त कंडीशन।